नमस्कार मी वैशाली पाल मीडिया प्लसच्या आजच्या बुलेटिनमध्ये आपलं सर्वांचं स्वागत आहे तर चला पाहूया आजच्या ताज्या घडामोडी क्योंकि सब पूरा अपना ध्यान आज पार्टी भी ऐसी ही है हो गई है तब तो कुछ नहीं था लेकिन एक बात तो जरूर बोलूंगा क्योंकि इतनी बड़ा इतना बड़ा जो बोलते हैं ना मैं बोला था कि खासदार के, के इलेक्शन में कभी पचास लाख में काम हो जाता था तो भाई जी चाहते तो खुद खासदार बन जाते थे तो ये काम वास्तु इतनी दायर की नहीं तो इसकी हिम्मत नहीं होती थी कोई ये वास्तु तैयार नहीं कर लेकिन लोगों के दरवाजे पे जाना लोगों को कन्विस्ट करना क्या हमारी पार्टी को ये करो तो पार्टी का कोई ये कोई नहीं था क्या अपनी पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए कोई डेयरिंग करे इतना क्या कोई दौड़े पार्टी के लिए लेकिन भाई जी को तो लोगों ने तो बहुत बदनाम किया अभी तक बदनाम कर रहे हैं क्या वो डायरी लेकर घूम रहे लेकिन एक बात है क्या इतना जो कोई कर नहीं सकता वो काम भाई जी ने किए भाई जी को इतना भी बोलेंगे लेकिन लोगों को बोलना है काम है एक प्रामाणिकता से कभी तो भी कुछ हुआ तो भाई जी भी उधर खड़े रहे अपने को लोगों को एक करने का मैंने थोड़े थोड़ा अच्छे अच्छे लोगों को लिया मैं सबको तो लिया एक अच्छे लोग एक टीम बनी लेकिन उसके बाद भी जैसे जैसे पार्टी के विचार लोगों को अच्छे लगने लगे तो मैं तो बोलता ना मैं तो साधारण कार्यकर्ता था तुम्हारे जैसा कार्यकर्ता था तुम्हारी तो आज इतनी ताकत है उससे दस गुणा में ताकत मेरी नहीं, नहीं थी मैंने घर में या समाज में कुछ नहीं फिर भी एक पार्टी के साथ प्रामाणिक रह मेरे को पता भी नहीं, नहीं था मैं आज बनूंगा या नगर से बढ़ाने के लिए मुझे आगे किया और मेरे को आज दो बार तुम्हें अपने आमदार बनाया ये आप लोग का भी उसमें बहुत राश है क्योंकि मेरे पार्टी आज तक ऐसी पार्टी इतनी मजबूत पार्टी जो एनडी में कभी किसकी नहीं थी और आज भी इतने लोग अपने पास है इतने प्रामाणिक लोग हैं हर क्षेत्र में आप अपने काम करते हैं कभी भी कुछ हुआ है इतने परेशान है दो तो चार बार मीटिंग है, लेकिन कोई बोलता नहीं सब मजाक में उड़ा देते हैं और ऊपर तो एकदम अच्छा ही हो रहा है जो मोदी जी कर रहे जो कभी अपन सोचे नहीं थे जो अपने दिल का सपना था क्या मोदी जी ने ऐसा होना मनता है कि हमारा भारत देश ऐसा होना मनता है तो वो सपना आज ऊपर बैठे अपने सब नेता लोग कर रहे वो भी एक तो दिल को एक सुकून मिलता है तो ऐसा ही काम जो हमने किया है कल क्या होगा ये मालूम नहीं लेकिन आज जो पार्टी लेके चल रही है जैसा थोड़ा थोड़ा करके आ जाए आज जो मोदी जी ने कहा है 400 पार तो अपने को ये 400 पार करना है आपल्या खासदार साहेबांचा या कार्यकाळामध्ये मागील दहा वर्षांमध्ये जी कामं केली त्याची कार्यालयाच्या नूतनीकरण सोहळ्यामध्ये युपीचे आमदार महेशजी चौगुले साहेब पूर्व विधानसभा निवडणूक प्रमुख संतोषजी शेट्टी साहेब पश्चिम विधानसभा निवडणूक प्रमुख श्यामबाई अग्रवाल यांच्यावर उपस्थित सुमितजी पाटील विशाल माटा अध्यक्ष आणि उपस्थित सर्व भारतीय जनता पार्टीचे पदाधिकारी कार्यकर्ता आणि सर्व मीडिया आज सर, आज दुपारी आपले सरचिटणीस भाटी आणि यांच्या पत्नी यांनी यांच्या उपस्थितीत आणि त्यांच्याकडून प्रथम पूजा करण्यात आली आणि पूजा झाल्यानंतर हा आपला सोहळा पार पडतोय सर्वप्रथम मी आपल्या सगळ्यांचं अभिनंदन करतो कारण का हे अभिनंदन बऱ्याचशा आपल्या कार्यकर्त्यांनी आणि पदाधिकाऱ्यांनी येऊन मला केलं पण आज हे नूतनीकरण जे होतंय जे केलं आपण त्याचं श्रेय आज इकडे सगळ्या बसलेल्या आपल्या पदाधिकारी आणि कार्यकर्त्यांचा लिहा की हे ऑफिस बनाने केली कैसा खर्चा किया कितना किया घास फंड्स उन्होंने जनरेट केले त्यावेळेला पार्टीची परिस्थिती अशी होती की आज आपण जर बाहेर पडलो आणि आपल्याला फंड्स मागितले तर आपल्याला सहज आपली रुलिंग पार्टी आहे म्हणून कोणी फंड्स आपल्याला देतील पण त्यावेळेला आपले तेवढे त्या खासदार नव्हते आपले तेवढे आमदार नव्हते सत्ता नव्हती आणि अशा परिस्थितीमध्ये एवढ्या मोठ्या ऑफिसचं त्यांनी निर्माण केलं त्यांनी इकडे ऑफिस बनवलं त्यामुळे बाईजींना देखील आणि त्यांचे सहकारी म्हणजे आपले आमदार साहेब महेशजी चौगुले या दोघांचं देखील इकडे अभिनंदन केलं पाहिजे आणि आवर्चून उल्लेख केला पाहिजे त्यांच्या पाहिजे पार्टी जो बनी आहे जो परिवार आप देख रहे हो ये परिवार का जो विस्तार हुआ इतना बडा परिवार बना तो हमारे संतोषजी शेट्टी इतके कौशल्य से सना आहे उन्होंने इतनी भारी तादाद में लोगों को जोड़ा है और अच्छे अच्छे लोगों को हर एक क्षेत्र से लोगों को जोड़ा है अभी भाई जी इनोवेशन स्टार्ट करने से पहले मुझे मिलते थे तो, तो अच्छा था क्योंकि फंड्स कहाँ से आए वो जो नाम बताए उन्होंने मैं भी वो डायरी में नोट करता था जो हमारा 680 का टारगेट है वो पूरा करना है कि ये 220 एक कैटेगरी के बूथ पे 680 वोट होना ही होना चाहिए उससे ज्यादा भी होगा तो चलेगा लेकिन कम नहीं होना चाहिए तो आप ये बूथ पे हमें 680 वोट्स मिलने चाहिए उसमें 1000 वोटिंग होगा 1200 होगा उसमें हमें 680 भारतीय जनता पार्टी को मिलना चाहिए ये हमें टारगेट रखेंगे तो ही हम वह एक लाख पचास हजार अचीव कर पाएंगे सिर्फ घोषणा देकर नहीं होगा आपकी बार एक लाख पचास हजार तो वो हमें अचीव करना है हासिल करना है टारगेट तो सिक्स एटी वोट्स हमें भारतीय जनता पार्टी के हमारे मिलने चाहिए हर एक बूथ पे तो इसका पूरा रोडमैप रेडी है हमारी वॉर रूम भी है सब की आज सुबह पश्चिम विधानसभा दोनों की आदि तीन तीन सेट बनाए हैं बुद्ध प्रमुख के लिए बनाए शक्ति केंद्र प्रमुख के लिए बनाए और सुपर वॉरियर के लिए बनाए तो वो भी है नहीं हमारे पास स्कैनर है सभी यहाँ पे साहित्य और सामग्री उपलब्ध है सिर्फ आपको वहाँ पे जाके लड़ाई करनी है बस आने वाले जो पचास दिन है ये पचास दिन ये ऑफिस चौबीस घंटा खुला है कभी भी आप फोन करो जो भी लगेगा यहाँ से मिलेगा आप हम लोग प्रोवाइड करेंगे इतना कहता हूँ फिर से एक बार आपको शुभेच्छा देता हूँ और मैं मेरे दो शब्द समाप्त करता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र कार्यालय के नुतनीकरण के अवसर पर मंच पर उपस्थित महेश जी चौपड़े संतोष जी शेट्टी अर्षन पाटिल श्यामजी भाई अग्रवाल, सुनीत पाटी, विशाल पाटारे भरत भाटी राजू राजी कल्पना शर्मा प्रवीण मिश्रा मोहन पोंडा विकास बापना विकी पड़वी सचिन तरे अनिल चिंतक चेतन उपस्थित कार्यकर्ता भाइयों और बहनों और पत्रकार सबसे पहले तो मैं इस कार्यालय का उद्घाटन हुआ इसे जाहिर करता हूँ लेकिन हमारे आमदार ने जिस तरह से आज बैटिंग किया है उससे पता चलता है कि भाई जी ने क्या किया है इस कार्यालय से आमदार का भाषण नहीं था मैं सुन रहा था मुझे लगा कि हर्ष जत्रा का प्रोग्राम चल रहा है तो कपिल शर्मा का शो चल रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा था इतना जोरदार भाषण आमदार ने किया लेकिन एक बात जरूर है भाई जी ने जो फाउंडेशन डाला तो फाउंडेशन को ईटे लगाने का काम संतोष शेट्टी ने किया और इसके ऊपर गलत चढ़ाने का काम हर्षद पार्टी ने और इसमें आमदार महेश चौबे और मै हम दोनों आशीर्वाद देने के लिए पीछे खड़े थे आप लोग कुछ समझते हो पीछे जाके जरा नजर उठा के देखो हम लोग क्या करते थे सरकार बनाते थे हम लोग क्या करते थे जब दूसरे पार्टी में थे उसको नगर अध्यक्ष बनाते थे महापौर बनाते थे लेकिन ऑफिस नहीं बनाते थे ये भाई जी था ये बीजेपी बीजेपी पार्टी ऐसी है कि भिवंडी शहर के अंदर दो दो ऑफिस रखने वाली एक ही पार्टी थी और भारतीय जनता पार्टी के अंदर हमारे पास जितने कार्यकर्ता और नेता हैं, किसी पार्टी के पास एक है क्या किसी भी पार्टी के पास नहीं है हमारे मुसलमान भाई कांग्रेस को वोट करते एक बात है लेकिन कार्यकर्ता और नेता हमारे इतने किसी के पास नहीं है और सारे कार्यकर्ता नेता जो है वो तो समर्पण भाव से काम करने वाले हैं लेकिन अभी हम जिस तरह से काम कर रहे हैं हम लोगों ने जिस तरह से विकास किया है जो पुस्तिका आप लोगों ने पढ़ी हर्षल ने भी बताया राजू राज्य ने बताया कि कितना हम लोगों ने काम किया लोग पूछते हैं दस साल में क्या किया तो मैं उसका नजर मजे लेते रहता हूँ मुझे कुछ लोग पूछते हैं ये ऐसा भाषण किया वैसा भाषण किया तो मैं उनको कहता हूँ भैया मैं कौन हूं मैं किस खेत की मोदी हूँ? या मोदी जी को पूछते हैं दस साल में क्या किया पूछते क्या नहीं पूछते ऐसा भी बोलते हैं दस साल में कुछ नहीं किया बोलते हैं ना कि नहीं बोलते है? तो हमको बोलेंगे तो उससे क्या है लेकिन बोलने वाले का मुंह बंद करना हमारा काम है और वो मुंह बंद करना है वो फिर से और विकास करके ये हमको बंद करना है संजू गुप्ता ने फॉर्म भरा था भाई जी के सामने वो मुझे बोला आप साहब कहेंगे महेश कहेगा संतोष कहेगा पक्का वापस लेगा हर एक आदमी का जजमेंट भाई जी के पास और सबसे बड़ी बात है कि जब ऐसा आदमी काम करता है ना उसके पीछे ताकत देती है वो पार्टी के पीछे भाई जी खड़ा रहता है ऐसा महेश ने कहा और भाई जी के पीछे महेश भाई जी भी कहता है मुझे प्राइवेट में भी उसने कहा ऐसे नहीं की भाषण तो में मतलब उसके मुंह पे बोलता हूँ मैं भाई जी उसने मुझे कहा कि महेश ने मुझे बहुत ताकत दिया ऐसा जब भी कभी मैं प्रॉब्लम में रहा मेरे पीछे खड़ा रहा है हमेशा खड़ा रहा है भाई जी भी जब आना बंद करो दे उसने आपकी बात डेढ़ लाख पार ली तो और वो कैसे कैसे होते भी पीछे खड़ा रहे इसलिए आज ताजा घड़ा मोड़ी अशाच ताजा घड़ा मोड़ी सा भेटू तो जय हिंद J'ai